रिया रिया मम्मा से बातें कर ले, थोड़ी सी और बातें कर ले। हाँ क्या क्या करना है? अच्छा और सारी अच्छा अच्छा हाँ अब क्या करना है? मम्मा जाएगी ना, डैडी को तंग नहीं करना। ओके मम्मा जाएगी ना, डैडी को तंग नहीं करना। हाँ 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 डैडी के पास रहना और डैडी को ज़्यादा तंग नहीं करना। ओ नहीं कर लेगी ना, तू अच्छी बच्ची है ना, तू सुंदर बच्ची है। हाँ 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 ओ ओ अच्छा मम्मा को सब समझ में आ रहा है। हाँ डैडी को तंग नहीं करना। अच्छा डैडी के डैडी के पास रहना, ठीक है। मम्मा ना चुला के जाएगी। हाँ मम्मा चुला के जाएगी। हाँ मम्मा चोई चोई करा के जाएगी। हाँ तू सोनी बच्ची बन के रहेगी ना, तू पापा के पास रहेगी ना। क्या ओके हाँ माची के पास जाएगी तो। अच्छा माची को बोल मेरे पास आ माची, बोल। हाँ माची को बोल माची मेरे पास आओ। हाँ नानू नानी मेरे पास आओ। हाँ जब मेरे पास आ जाओ। हाँ जब आ जाओ मेरे पास। मेरे को भली बातें आ गई हैं करनी। हाँ उनको बड़ी बातें करनी आ गई हैं। हाँ मैं मम्मा के साथ बहुत सारी बातें कर लेती हूँ अब। हाँ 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 बहुत बातें करती हूँ मैं, इतनी बातें कर लेती हूँ, छाली छाली बातें कर लेती हूँ मैं मम्मा के साथ। हाँ मम्मा के साथ कर लेती हूँ इतनी सारी बातें। लिया इतनी सारी बातें करती है बब्बी। अच्छा